मैं 1500 किलोमीटर ट्रैवल करके लियो से मिलने आया हूँ पूरे 2 महीने बाद। देखते हैं इसका रिएक्शन। अरे कहाँ जा रहा है? अरे किधर चला गया? इधर आ। यहाँ पे इसने गाड़ी पे नहीं मेरे अरमानों पे मूत दिया। मैं इतनी दूर से इससे मिलने आया हूँ और इसे सूसू करने की पड़ी है। अबे तो सूसू नहीं करूँ क्या? बता क्यों आया है तू? अबे तेरी बर्थडे सेलिब्रेट करने आया हूँ मैं इतनी दूर से। अबे तो गले मिल यार, तू ही तो मेरा सच्चा दोस्त है। आजा मिलकर सेलिब्रेट करते हैं मेरी बर्थडे। चल। अब लियो और मैं जाएंगे घर। आ जाओ। नहीं मैं नहीं जाऊंगा। अबे चलना। नहीं मुझे नहीं जाना। पर क्यों? क्योंकि तू मेरे लिए कोई गिफ्ट नहीं लेके आया हो। अरे लाया हूँ मैं। अच्छा तो पहले बताना था ना। बेड लेके भाग गया। चलो चलो वेरी